दोस्तों तो ठंड बहुत अधिक बढ़ चुकी है, तो देखिए ये है एक पानी गर्म करने का जुगाड़ जो कि आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ। ये कैसे बनाया जाता है, ये एक शॉर्ट वीडियो है, ठीक है। इसका लॉन्ग वीडियो भी आप लोग को देखने को हमारे चैनल पर मिल जाएगा, वो भी है, ठीक है। देखिए दोस्तों, इसको बना के दोस्तों आपको ये एक जग या मग जो भी होगा उसमें रखना है और देखिए ये पानी गर्म होने लगता है। देखिए पानी खौलने लगा, ठीक है। आप लोग को मैं ये भी बताऊंगा कि कितने वाट का ये मतलब हीटर हुआ या कितना ये एम्पियर करंट लेता है, ठीक है। तो इसे मैं कलम मीटर से आप लोग को चेक करके दिखा रहा हूँ थोड़ी ही देर में। देखिए आप लोग को मैं कलम मीटर के डिस्प्ले पर आप लोग को दिखा रहा हूँ। देखिए 1 एम्पियर करंट लेता है, मतलब ये मोटा मोटी 250 वाट का दोस्तों 250 वाट का हीटर हुआ।